हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल देखिए, आज मैं चिकन फ्राई कर रही हूँ। जी देखिए, अभी इफ्तार के बाद खाना बना रही हूँ, दाल चावल बनाई हूँ, अभी ये चिकन तल रही हूँ। ये देखिए लॉलीपॉप कर रही हूँ। ये देखिए अभी ये हो चुका है, ये निकाल देंगे। ये देखिए ये देखिए अभी ये उलट पुलट कर ले। ये देखिए अभी ये इसको इधर तल चुके हो, अभी ये भी फ्राई हो रहा है, थोड़ा बाकी है। अच्छा तलेंगे तो अच्छा लगेगा ज़रा। ये देखिए ये निकालिए। ये देखिए ये दाल भी बनाई हूँ, आज दाल चावल बनाई हूँ मैंने इफ्तारी के बाद में। अभी चिकन तली हूँ, आज हम लोग दाल चावल और लॉलीपॉप चिकन के साथ में खाएंगे। ये देखिए ये दाल बनाई हूँ, चावल भी दिखाती हूँ। ये देखिए ये चावल भी बनाई हूँ, दाल चावल और चिकन। ये देखिए लाइक करना, सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।